गाइस, तो ये है हमारा आज का अनदर प्रोडक्ट रिव्यू। जैसे कि मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में, मैंने माउस पैड मंगवाया था और अभी जो मैं नेक्स्ट प्रोडक्ट आपको दिखाने जा रही हूँ, मैंने अमेज़ॉन बेसिक्स से ही अपने लैपटॉप के लिए कीबोर्ड मंगवाया है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी में आया है। मुझे नहीं लगता अगर किसी और ब्रांड का खरीदते तो इतने अच्छे आते, लेकिन अमेज़ॉन बेसिक्स के प्रोडक्ट जो हैं काफ़ी अच्छे हैं। तो चलिए मैं आपको अभी कीबोर्ड दिखाती हूँ। ये है अमेज़ॉन बेसिक्स का कीबोर्ड। काफ़ी ही इसका जो बटन्स हैं काफ़ी अच्छे यूज़ हो जाते हैं। मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये। अभी मैं आपको यहाँ दिखाती हूँ, इसको मैंने कनेक्ट कर लिया है लैपटॉप से। एक्चुअली इसमें होता क्या, अगर आप लैपटॉप के यूज़ करते हैं केस, इनको थोड़ा रिपेयर करवाओ, ये सब करवाने का बहुत कॉस्ट आ जाता है। तो इससे अच्छा है आप एक स्पेयर कीबोर्ड रखें अपने पास और उसको यूज़ करें। तो अमेज़ॉन बेसिक्स का मैंने ये सोच के मंगवाया था और मुझे इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। अगर मैं आपको इसकी कीज़ दिखाऊं, ये आप देख सकते हैं इसकी फिनिश कितनी अच्छी है, बहुत सॉफ्ट कीज़ हैं। तो आप ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छी चलती है। तो चलो अब मैं इसको टाइपिंग करके देखती हूँ और आपको बताती हूँ कैसा टाइप करता है ये आप देख सकते हैं कितना सही टाइप कर रहा है। तो इसकी जो कीज़ है आपको देख ली होंगी, बिल्कुल भी जैसे बाकियों में वॉइस करती है वैसे नहीं है, बहुत ही स्मूथली चलती है। तो आप भी इसको मंगवा सकते हैं। प्राइस जो है मैं आपको डिटेल जो है एंड में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और लिंक भी जो है इसका दे दूंगी। अमेज़ॉन से आप भी परचेज़ करवा सकते हैं। बाकी जो डिटेल्स हैं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। लेकिन मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ, इसकी जो खासियत है कीबोर्ड की वो ये है कि बाकी अगर आप कीबोर्ड देखें तो उसकी जो बैक एंड जो होती है एक कीबोर्ड की, मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे स्टैंड्स दिए होते हैं यहाँ पे, लेकिन आप देखेंगे यहाँ पे उन्होंने स्लीक सा एक ऑलरेडी अलग से बना के दिया है, जो कि अलग से स्टैंड की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। यहाँ पे अगर स्टैंड हो उसका टूट जाता है, उसको रिपेयर करवाना पड़ता है, वो एक तरफ से ख़राब हो जाता है। लेकिन इसमें ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसमें ऑलरेडी ही इन्होंने स्टैंड के लिए अलग से बनाया है। तो गाइज़ ये था कीबोर्ड। आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा और आप भी परचेज़ करना चाह रहे हैं तो आप भी अमेज़ॉन से परचेज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जैसे कि मैंने बता दिया आपको, मैं लिंक और प्राइस दोनों बता दूंगी। और कोई डिटेल्स चाहिए तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आज की आपको वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें अपने व्यूज़ कैसा लगा कीबोर्ड। और कुछ आप जानना चाहते हैं तो प्लीज़ वो भी हमें बताइएगा। तो इसी के साथ इस वीडियो को आज यहीं पे ख़त्म करते हैं और नई वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।